नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, हम लोग आज घर जा रहे हैं। तो यहाँ पे संत रामपाल जी महाराज जी के एक अनुयायी मिले हैं। तो आइए जानते हैं कि उनके बारे में कुछ बता दें। नमस्कार सर। सत साहिब सर। क्या नाम है आपका? राजू दास। कहाँ से आए हैं? कल्याणपुर से। आप कहाँ गए थे? गए थे बैतूल। जैसे कि हम सुनने में आ रहा है कि संत रामपाल जी महाराज दहेज मुक्त रेमेडी शादी करवाते हैं, ये बात सत्य है क्या? नहीं, ये बात सत्य है। वहाँ 1 रुपया नहीं ले जाता, न देना न लेना, मुफ्त में शादी होती है। हाँ। तो कितने दिन लगता है, कितना समय लगता है? 17 मिनट में वहाँ शादी हो जाती है। कुछ नहीं देना जाता है, तो न लड़की लेती है न लड़का लेता है, कुछ नहीं। ना कोई बैंड ना कोई बाजा, कुछ नहीं? कोई कुछ नहीं, न बाजा न गाजी न तिलक न परीक्षा न मड़वा, कुछ नहीं होता है। सब सीधे 17 मिनट में शादी हो जाती है। ठीक है सर, नमस्कार। नमस्कार।